अंधेरी रात में जंगल बिल्कुल चुप था। हवा भी जैसे सांस लेना भूल गई हो। पुराने बरगद के नीचे एक भूतिया सी रोशनी चमक रही थी, जहां से अजीब सी सरसराहट निकल रही थी। शेर, भालू, हिरण और लोमड़ी दूर से देख रहे थे, पर किसी में आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं थी। अचानक मिट्टी के अंदर से काली परछाई निकली, जिसमें से ठंडी बदबू और दर्द भरी चीख घूम रही थी। दरख्तों के पत्ते उल्टे लटक गए, नदी का पानी काला हो गया और जंगल का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। शेर ने गर्जना चाहा, पर आवाज गले में ही जम गई। भूतिया परछाई ने सबकी आंखों में अपना डर भर दिया और धीरे धीरे बरगद के अंदर समा गई। सुबह होने पर जंगल वही था, पर हर जानवर जानता था कि रात का खौफ अब हमेशा उसके साथ रहेगा।